वो क्या कार है यार, बहुत सा लग रही है कार। हाँ लंबा है बहुत, एंटीक है, पुरानी कार है बहुत। कितनी लंबी थी यार, बहुत लंबी कार थी। तो सुना ही दिया, कैमरा में पता नहीं आया पीछे लड़का गया, बोलता है डुकाटी देख डुकाटी। किसी को डुकाटी लगती है यार अपनी बाइक, काफी लोगों ने बोला है डुकाटी है। रेड, अच्छा रेड है ना इसलिए, डुकाटी में मोस्टली रेड आती है ना, मोस्टली। आगे वाला एक्टिवेट हो गया। अच्छा दोनों एक्टिवेट हो गए भाई, तो किसी ने भी हेलमेट नहीं पहना है। फुल एक्टिवेट है। मजा आता है लोग देख के। लो ना क्या बात है, और भी आ गए। क्या बात है, पीछे एक्टिव वाला टू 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 कर रहा है। देखो देखो डाल देता है। सहन गया। देखो इधर से डाल दिया इसने। मैं लेफ्ट से नहीं जाता, हाईवे पे चलता है थोड़ा, कभी अगर खुला है तो मैं लेफ्ट से ओवरटेक नहीं करता। लेफ्ट से कभी ओवरटेक नहीं करना चाहिए, ये लोग को नहीं पता है। अरे क्या हुआ, रेस लगा सकते, इसकी बाइक बंद पड़ गई यार। बाइक बंद। बाइक बंद, साइड में खड़ी कर दी भाई ने।
एक का बाइक बंद हो गया वो बीच में खड़ा हो गया। तो मजा आया, फालतू में भगा रहे थे। हाँ स्नेक राइडर, स्नेक राइडर। मजा आता है लोग यार, तो सब एक्टिवेट होने का कोई रीजन नहीं है यार, क्या मतलब क्या है यार इसका। क्या है, कुछ लोगों को ना बस खाली भगाना है, रेस लगानी है रोड पे आके, और ज़्यादातर वो रेस लगानी रहती है लोगों को बड़ी बाइक से। इनलाइन 4 की आवाज़ सुनी नहीं, क्या वो एक्टिवेट हो जाते हो। वो लास्ट टाइम सिद्धेश से भी वही बोला है, एक था पल्सर वाला एक्टिवेट हो गया वो, तो यार भगाना चालू। भगवान ये क्या था। डर गई। कल रात का सीन भी सही था इन लोगों का यार, तो गाड़ी चालू नहीं हुई तो ये लोग गए नहीं गए। मैंने इसको भी बोल दिया अगली बार कहीं प्रॉब्लम हो तो मेरी गाड़ी लेके जाओ। मेरे को भी बोलो, मैं भी आ जाऊँगा रात को यार, वैसे भी एडिटिंग ही करता रहता हूँ, गाड़ी में बैठ के कर लूँगा यार। हाँ कभी मोबाइल में भी करता हूँ मैं एडिटिंग, कभी कभी कंप्यूटर में। तो मोबाइल में करना है तो हम लोग यार आराम से जा सकते हैं घूमने, और वहीं पे गाड़ी में ही कर लिए। आ जाओ सर, आ जाओ, आप ही का इंतज़ार था। अभी आपकी वजह से पूरा टर्न लेके जाना पड़ रहा है।